अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज एक वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए। मैसी वालों ने नया प्रोग्राम लॉन्च किया है, नया ट्रैक्टर लॉन्च किया है 260 टर्बो डीलक्स के नाम से। उसका कुछ आपको तारफ़ कराते हैं, आपको व्यू भी दिखाते हैं। यानी उसमें उन्होंने टायरों की चेंज कर दी इसमें, और फ्रंट हिस्सा जो है उसका पावर स्टीयरिंग कर दिया इन्होंने। ये देखें, डीलक्स 260, और उसमें कुछ ये चीज़ें उन्होंने हिस्सा बड़ा कर दिया। ये वाला पहले तंग होता था ड्राइवर हजरात के लिए, छत साथ दी उन्होंने। और भी काफ़ी चीज़ें उन्होंने तब्दील की हैं। फ्रंट भी काफ़ी ऊंचा हो गया, यानी कि 85 के बराबर हो गया ये। देख ले, और इनकी ये लाइट भी इन्होंने चेंज कर दी, स्टीयरिंग छोटा कर दिया थोड़ा सा। और ख़ास तौर पर टायरों की चेंजेज उनके अपने 260 टर्बो सिस्टम। काफ़ी चीज़ें चेंज की हैं मिलत वालों ने। ये बकर में सबसे पहला डीलक्स 260 है। शाहीन ट्रैक्टर प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से इन्होंने बुकिंग करवाई थी। माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत सेट, और सीट की एडजस्टमेंट आगे पीछे टूल जहाँ कर दिए उन्होंने।